education. KE dikhayenge. Namaste students and welcome to the next confidence booster. Kaise hain aap? I hope we have all been doing fine and now we are ready for the next dose of all that's been happening around in the world. Chinta kis baat ki, confidence booster aapke saath hai. Sabse mehatvapoorn ghatnaon par ab hum acche se nazar dalenge. Confidence booster, current affairs and practice questions karke dikhayenge. Yaad rakhiye, the full session along with the Shrutis, along with the video playlist, along with the live quizzes is always there on the PT Booster site. Make sure to visit regularly. Aaj ka aapka pehla kaam. Success is liking yourself, liking what you do and liking how you do it. Here's the first homework for today. I want your analysis of this word of wisdom. Kya kehte hain author yahan par? Success is liking yourself. So you have to be in love with yourself, because if you hate yourself, there is no way you will be able to motivate yourself to move in a certain direction. Liking what you do. Not just liking yourself, but also the kind of work you're doing. And finally, liking how you do it. The process that you're following to reach the certain destination that you might have set for yourself. Ye toh iska bilkul literal meaning ho gaya. Now what I want is, connect this with your life. And give us an explanation in 2-3-4 sentences as to what you would make of it. So success is liking yourself, liking what you do and liking how you do it. Ab aise cheezon par likhna kai logon ko bahut kathin lagta hai ki sir aap maths ki sari equation likhwa lo, ye aisi cheezon par mat likhwaya karo sir, ye galat kar rahe ho aap. Ab kya karein? In every interview you will be asked questions like these. There will be many group discussion topics like these in exams like CAT, ZAT or UPSC. You may have case studies and direct essay writing on this. To taiyari to bhaiya puri rakhni padegi. Welcome to the vocabulary development course on Gurukul, an awesome course of 50 sessions which gives you the best preparation for vocabulary for every possible competitive exam or plain simple self-development. Let's begin the work for confidence booster for today along with current affairs highlights and practice question. Ab kai students humse poochte hain sir ye kahan kahan kaam aayega, yaad rakhiyega, primarily for your self-development and confidence building in a very short span of time. And secondly, for all these exams that you see, ye sab dots connect ho jate hain aur har cheez sahi waqt par yaad aati hai. Let's begin with the current affairs highlight. All set. To notebook nikal lo bhai, har cheez likhte chalo. And with the passage of time, aapne sare hamare confidence booster dekhe, samjhe, live quiz solve ki, enormous benefit aapko hoga. Pluto mountains named after Tenzing Norgay and Edmund Hillary. To bahut dur ka hamara pyara sa chota sa planet Pluto. उस पर कुछ माउंटेंस का नाम एवरेस्ट को फतह करने वालों के नाम पर रखे गए हैं. बहुत अच्छा इंसाइट है. साथ में अब हम कैसिनी की भी बात करेंगे. द इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन हैज नेम्ड टू माउंटेन रेंजेस ऑन द ड्वार्फ प्लैनेट प्लूटो आफ्टर टेंजिंग नॉर्गे एंड एडमंड हिलेरी, द फर्स्ट टू हैव कैप्चर्ड माउंट एवरेस्ट. कैप्चर्ड तो नहीं की, फतह की, अर्थात पहली बार चढ़ गए. These are the first geological features on Pluto to be officially approved by the Working Group for Planetary System Nomenclature of the IAU. Tenzing Montes and Hillary Montes are the mountain ranges which honored these two gentlemen. तो एक बार ये रहा प्लूटो का वो चित्र जहां पर Tenzing Montes और Hillary Montes, दो पहाड़ी क्षेत्रों का नाम इनके ऊपर रखा गया है, which is a matter of great honor for them. आप देख ही रहे हैं, ये रहे दोनों सज्जन. One is a New Zealander and the other is a Nepali. हालांकि इनके original life के बारे में ज़्यादा पता नहीं है. कुछ लोग कहते हैं हो सकता है तिब्बत के भी रहें, but anyway, adequately applauded and honored all around the world after this amazing feat of having scaled the Mount Everest. और उसके बाद Himalayan Mountaineering Institute, दार्जिलिंग वगैरह में Tenzing Norgay ने बहुत सालों तक काम किया. These are some achievements of these three. फिर हम कैसिनी पर आएंगे, अभी दो मिनट में आते हैं कैसिनी पर. तो इन दोनों सज्जनों के ये बहुत सारे अचीवमेंट रहे और इनके नाम पर अब पर्वत श्रृंखलाओं के नाम हो गए. तो अलग अलग हेवनली बॉडीज पर पाए जाने वाले ज्योग्राफिकल और फिजिकल फीचर्स के नाम ह्यूमंस के नाम पर रखकर उन्हें सम्मान दिया जाता है. इन मेनी केसेस वेरी रिमोट प्लैनेट्स आर ऑल्सो नेम्ड आफ्टर सर्टन ह्यूमन बींग्स ऑन अर्थ. क्या ऐसे कुछ प्लैनेट्स आपको पता है जिनका नाम कुछ इंसानों के नाम पर रखा गया है?
The IAU is the internationally recognized authority for naming celestial bodies and their surface features. तो ये आप कृपया याद रखिएगा, ये सब पर्वतों के नाम रखने का काम किनको दिया है. वैसे तो देखा जाए तो आप और मैं भी कोई भी नाम रख सकते हैं, कौन रोक सकता है हमें, बिकॉज प्लूटो इज नोबडीज प्रॉपर्टी. बट द साइंटिफिक कम्युनिटी विल नॉट एक्सेप्ट द नेम दैट वी विल गिव, यूजुअली दे विल ओनली एक्सेप्ट द नेम गिवन बाय अ सेंट्रलाइज्ड बॉडी. तो ये एक इसका आस्पेक्ट है. Meanwhile, NASA's Cassini planned crash into Saturn on 11 September, completing a fantastic journey beginning 1997. NASA ने 1997 में जो Cassini उपग्रह भेजा था, वो जाकर Saturn में finally घुस गया है, क्योंकि उसका काम पूरा हो चुका है और उसका fuel खत्म हो चुका है. Here's the story of Cassini, a very, very successful mission of 20 years. Cassis Huygens in numbers. अभी तक कुल ये 8 अरब किलोमीटर घूम चुका है, गोल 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 गोल. 6 उसने ऐसे चंद्रमा खोज के निकाले जिनको अब नाम भी दिया गया और उनकी तस्वीरें भेजी हैं. मोर देन 4.5 लाख इमेजेस कैसिनी टुक एंड बीम्ड बैक टू प्लैनेट अर्थ. इसका नासा की साइट पर बहुत अच्छा एनिमेशन वगैरह उपलब्ध है, आप देखिएगा. उसके अलावा इसके कंप्यूटरों ने 25 लाख कमांड एग्जीक्यूट किए. 653 gigabytes of science data was collected, which as per today's storage capacity is nothing, because 20 सालों में computer science कहीं से कहीं पहुंच गया. And 3948 science papers were published based on the data received from Cassini. It was a joint endeavor between NASA and the European and Italian Space Agency. तो NASA का full form हमें comment thread में जरा जल्दी से बता दो. और Cassini Saturn पे गया और उसके बाद उसी के आसपास अलग अलग orbital sizes में चक्कर लगाता रहा, अलग अलग moons के पास से गुजरा, उनकी तस्वीरें ली. And very, very shocking things were discovered that there are moons which have plumes of water vapor coming up. तो expectation है कि नीचे subterranean life होगी, इंसान रहते होंगे आपके और मेरे जैसे, confidence booster के sessions वहाँ होते होंगे. तो NASA सब ढूंढने की कोशिश कर रहा है. So this is about Cassini and it has finally crash landed into Saturn. तो घुसते के साथ ही खत्म हो जाएगा because of the extremely hostile atmosphere of Saturn. तो ये हमने आज एस्ट्रोनॉमी की काफ़ी सारी बातें की. बहुत अच्छा साइंस है, देखिएगा. सोलर सिस्टम पे मेरा एक लेक्चर यूट्यूब पर है, उसको देखिएगा. इट्स अ डिटेल लेक्चर फॉर ऑल दोज हु वांट टू हैव अ फर्स्ट लेवल इंट्रोडक्शन टू सोलर सिस्टम इन यूनिवर्स. यूट्यूब पर है, देख लीजिएगा. नाग मिसाइल फाइनली गेट्स रोलिंग. नाग फुंफकार न लगा भैया, एंड कैग रिपोर्ट डिमांग. दो अलग अलग चीज़ें डिफेंस एंड मिलिट्री की. आइए देखते हैं, उससे पहले कि आगे देखें. ये रहा नाग, ये डस लेगा दुश्मन को. यस, even as the new defense minister rejected the CAC claims regarding fighting capabilities based on ammunition stock for the Indian military. In a separate development, the DRDO successfully tested its indigenous third generation anti-tank guided missile ATGM Nag. बहुत सालों से ये डेवलपमेंट में थी, बीच में कई बार इसके फेलियर की खबरें आती रहीं, लेकिन अंततः नाग सफल हो चुका है और इसको जो नाम दिया गया है वो है थर्ड जनरेशन ATGM. तो ये टैंक को उड़ाने में सक्षम है. तो अगर टैंक को उड़ाना है तो इसकी फायरिंग कहाँ से होगी? इसकी फायरिंग इस तरह से होगी, देखो. सो दिस इज जस्ट लाइक अ रॉकेट लॉन्चर, दिस सोल्जर हियर इज फायरिंग नाग, और ये नाग निकला जाके उसके थर्मल सेंसर्स. और ये है हेलीना. हेलीना स्टैंड्स फॉर नाग, विच इज हेलीकॉप्टर माउंटेड. हेलीकॉप्टर प्लस नाग, हेलीना. तो ये उसका यूनिट है, समझ गए. थर्ड जनरेशन ATGM नाग इन राजस्थान. द टेस्ट फॉर सक्सेसफुल एंड द मिसाइल शोड हाई एक्यूरेसी. दीज टेस्ट अलॉन्ग विद द प्रीवियस टेस्ट टेस्टिफाई द कंप्लीट फंक्शनैलिटी ऑफ नाग एंड द लॉन्चिंग सिस्टम नामिका. नाग मिसाइल कैरियर. तो नाग हो गया, ATGM हो गया, नामिका हो गया, हेलीना हो गया. कितने सारे नाम याद रखने पड़ते हैं. इट इज वन ऑफ DRDO's 5 इंडिजिनसली. इंडिजिनसली का मतलब होता है स्वदेशी, देशज, स्थानीय रूप से बना. डेवलप मिसाइल सिस्टम अलॉन्ग विद अग्नि, आकाश, त्रिशूल एंड पृथ्वी. और अग्नि की तो सफलता की गाथा बहुत ही उच्च स्तर पर जा चुकी है. नाग इज इक्विप्ड एडवांस इमेजिंग इंफ्रारेड रडार IRR सीकर एंड द एडवांस पासिंग होमिंग गाइडिंग सिस्टम. ओनली फ्यू कंट्रीज पोसेस द IRR टेक्नोलॉजी. नाग इज द रेंज ऑफ 500 मीटर to 4 किलोमीटर. तो बिल्कुल ही शॉर्ट रेंज अटैक है ये वेन लॉन्च फ्रॉम लैंड. और अगर हेलीकॉप्टर से इसको शूट करेंगे तो 7 से 10 किलोमीटर तक टैंक्स को उड़ाने में सक्षम है. तो भारत ने यह कदम अभी हाल ही में क्यों लिया है? क्योंकि बढ़ते हुए पाकिस्तानी बॉर्डर के टेंशन को देखते हुए इसे लाना जरूरी समझा गया होगा. इसका काम ही है टैंकों को उड़ाना, और आर्मर्ड पर्सनल व्हीकल कैरियर को भी उड़ा सकता है. मीनवाइल
The new defense minister has said that the CAG report is factually incorrect. CAG report mein kaha gaya tha ki Bharat ki sena ke paas kai dinon tak ek certain minimum battle worthiness ke layak ammunition hi nahi hai aur unki battle readiness nahi hai. The new defense minister Nirmala Sitaraman has said ki ye report factually correct nahi hai. तो कैग ने गलत रिपोर्ट दे दी. ओके, आपको इस बारे में क्या लगता है हमें जरूर कमेंट थ्रेड में बताइए. ये रहा नाग, ये रहा हेलीना और ये रहा नाग इन एक्शन राजस्थान में. आप देखिए कितना खूबसूरत नजारा है, चारों तरफ हरियाली ही हरियाली. सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट, ये हम हैं सहारा वाला सहारा नहीं है, ये वो रेगिस्तान वाला सहारा है. अ प्रोजेक्ट कॉल द सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट वाज रिसेंटली लॉन्च्ड इन जॉर्डन. सहारा प्रोजेक्ट अपने आप में एक बहुत ही बड़ा और महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है. तीन देशों में रेगिस्तान में पूरी हरियाली लाने का प्रोजेक्ट है, समझ गया, इसलिए हमने इसको कवर किया है. क्लाइमेट एनवायरमेंट इकोलॉजी से संबंधित द एम ऑफ द सहारा फॉरेस्ट project is to turn Jordan sand dunes into farming land to produce food using the sun and water from the sea. Sabse pehle, first stage, the project will produce 130 tons of organic vegetables annually from around 4000 square meters of area. Chota project initially. Aur ye fresh water for drinking purposes bhi banayega. Imagine ek aisa din imagine kijiye jab sari duniya ke jitne oceans hain unki salinity ko hum tackle karke fresh water bana saken. To sari duniya ke bahut sare jhanjhat hi khatam ho jayenge. To mujhe batayega, why is it not practically possible to really convert saline water into drinking water? Potable water banane mein jitne khare pani se hum पीने योग्य मीठा पानी बनाते हैं उसमें समस्याएं कहां कहां आती हैं, क्यों देश नहीं कर पा रहे. नहीं तो फिर सारे पानी की समस्या ही खत्म हो जाए ना, फिर हमें इतने सारे ये झगड़ों से मुक्ति मिल जाए. और कहते हैं कि द थर्ड वर्ल्ड वॉर विल बी ऑन वाटर. मैं तो कहता हूं इट विल बी ऑन नॉर्थ कोरियन पेनिनसुला एंड देयर विम्स एंड फैंसीज. खैर एनीवे, भगवान करे वैसा कभी नहीं हो. सोलर पैनल्स विल बी यूज टू जनरेट पावर. द प्रोजेक्ट विल इंक्लूड एक्सेट्रा एक्सेट्रा. द फंडर्स ऑफ द प्रोजेक्ट इंक्लूड नॉर्वे एंड द यूरोपियन यूनियन. तो इस तरह से धीरे धीरे अब मानवता कोशिश कर रही है कि इन बड़े चैलेंजेस से निपटा जाए. सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट की साइट से हम ये लाए हैं मेगा ट्रेंड्स 2010-2015. उनके प्रेडिक्शंस हैं इन 40 सालों में क्या होगा. देखिए, पॉपुलेशन, एनर्जी कंजम्पशन, एनर्जी रिलेटेड कार्बन डाइऑक्साइड इमिशंस, डिमांड फॉर सीरियल्स यानी खाद्यान्नों की मांग, वाटर स्कैरसिटी, कितने अरब लोगों पर असर पड़ेगा, एरिड एरियाज मिलियन ऑफ हेक्टेयर्स, तो कितने शुष्क भूमि बन जाएगी, बंजर भूमि पूरी तरह से सूखी हुई. तो इस तरह से जनसंख्या हुआ, ऊर्जा की खपत हुई, ऊर्जा से संबंधित कार्बन उत्सर्जन हुए आदि आदि आदि, ये इनके एस्टिमेट्स हैं. तो ये जस्टिफाई अपने प्रोजेक्ट को कर रहे हैं. तो ये एस्टिमेट्स आप बड़े ध्यान से देख लीजिएगा. दीज आर द सिक्स पॉइंटर्स विच यू कैन यूज इन एनी एसे ऑन क्लाइमेट. कोर टेक्नोलॉजीज जो सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट यूज करेगा भैया आपके सामने है, कॉन्सेंट्रेटेड सोलर पावर. अब यहां तो सोलर पावर की कोई कमी होनी नहीं है. सी वाटर कूल्ड ग्रीन हाउसेस, आपको पता ही है ग्रीन हाउस एक बहुत स्पेशल रीजन होता है, एंकेसमेंट होता है जिसके अंदर सब्जियां फल आदि उगाए जा सकते हैं. रीवेजिटेशन एंड हेजेस, इन तीन टेक्नोलॉजीज के दम पे काम शुरू होगा. छोटा प्रोजेक्ट है इनिशियली, बट एक बार प्रोटोटाइप सेट हुआ तो फिर क्या क्या हो सकता है, हमने ये टेस्ला के केस में देख ही लिया है. केमिकल टेरर अटैक अलर्ट इन इंडिया. अब हम आते हैं चौथी आज की खबर पे, जो कि एक बहुत दुखद खबर है. फॉलोइंग सर्टेन इंटेलिजेंस इनपुट द टेररिस्ट मे लॉन्च केमिकल अटैक्स बाय रिलीजिंग टॉक्सिक गैसेस. सो फार मेजॉरिटी ऑफ द टेरर अटैक्स इन द वर्ल्ड हैव बीन यूजिंग गन्स, बॉम्ब्स, ग्रेनेड्स, एक्सप्लोजिव्स. केमिकल टेरर अटैक्स हैव बीन वेरी वेरी फ्यू. तो अगर ये ट्रेंड पकड़ लिया तो इसको तो पकड़ना और भी बहुत मुश्किल है, बिकॉज इनके रॉ मटेरियल बड़े नॉर्मल हाउस होल्ड आइटम्स भी हो सकते हैं. दे कैन रिलीज टॉक्सिक गैसेस, जहरीली गैसें इन एयरक्राफ्ट एंड अदर मोड्स ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. डू यू नो दैट इन एनी क्लोज्ड स्पेस इफ अ टॉक्सिक गैस इज रिलीज इट्स ओवरऑल टॉक्सिसिटी एंड इम्पैक्ट ग्रोज मेनी फोल्ड. एक खुले वातावरण में जहरीली गैस छोड़ना और एक हवाई जहाज जैसे बंद वातावरण में जहरीली गैस छोड़ना, तो परिणाम निश्चित तौर पर उसके घातक होंगे. तो इसका मतलब एयरपोर्ट सिक्योरिटी और बहुत भयंकर रूप से टाइट होना तय है. सो द UHA यूनियन होम मिनिस्ट्री हैज और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स MHA हैज इशूड अलर्ट्स एक्सेट्रा एक्सेट्रा. द MHA सेड दैट टेररिस्ट कुड अडॉप्ट केमिकल वॉरफेयर कैपेबिलिटीज टू कंडक्ट अटैक बाय क्रिएटिंग टॉक्सिक गैसेज फ्रॉम मटीरियल अवेलेबल एट हार्डवेयर स्टोर और इवन सिंपल फूड मटीरियल लाइक बेवरेजेस और हाउस होल्ड क्लीनर्स. द मेनेस ऑफ टेररिज्म जस्ट डजंट एंड.
याद रखिएगा इन सभी चीज़ों पर गहराई से अध्ययन करने के लिए एक्स्ट्रा लिंक्स हमने हमारे इसी वीडियो बॉक्स के नीचे बूस्टर साइट पर दी हैं. दो सीरियस स्टूडेंट्स हु वांट टू स्टडी मोर, प्लीज़ यूज़ दोज लिंक्स एंड डाइव डीप एंड स्टडी मोर. तो ये बात हुई केमिकल अटैक की. इसी से जुड़ा टेररिज्म का एक और इनपुट जो एक पॉजिटिव खबर है. ऑल ऑफ अस नो दैट द मुंबई बॉम्ब ब्लास्ट डिसीजन वाज फाइनली गिवन आफ्टर 20 इयर्स इन कोर्ट्स, मोर देन 20 इयर्स इन फैक्ट, 93 से लेकर 2017 तक. एंड द परसिस्टेंट एफर्ट बाय इंडियन इंटरनेशनल फोरा रिगार्डिंग अ कॉम्प्रिहेंसिव कन्वेंशन ऑन टेररिज्म, वो तो नहीं हो पाया, बट द प्रेशर हैज शोन रिजल्ट्स इन मेनी वेज. Now, the terror funding bank in America has been shut down because US banking regulators have ordered Pakistan's Habib Bank, ये नाम वगैरह आप याद रखिएगा, 40 साल तक न्यूयॉर्क में उनका ऑफिस चला, उसके बाद ये बंद करवा दिया गया क्योंकि उन्हें बार बार वार्निंग दी गई कि आपके यहाँ से शायद टेररिस्ट फाइनेंसिंग हो रही है और मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, धन शोधन यानी इलीगल तरीके से कमाए गए पैसे को सफेद बनाना. न्यूयॉर्क रेगुलेटर्स सेड दैट हबीब फैसिलिटेटेड बिलियंस ऑफ डॉलर्स ऑफ ट्रांजेक्शन विद सऊदी प्राइवेट बैंक अल राजी बैंक विच रिपोर्टेडली हैज लिंक्स टू अल कायदा. तो इस प्रकार से दुनिया भर में टेररिस्ट फंडिंग के चैनल्स एक एक करके बंद हो रहे हैं. लेट्स होप ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम पीस प्रिवेल्स. आधार हियर, आधार देयर, आधार एवरीवेयर. तो राइट टू प्राइवेसी वर्डिक्ट तो आ गया, बट सुप्रीम कोर्ट के ही एक निर्णय के तहत फर्जी सिम कार्ड्स को रोकने के लिए सिम आधार की लिंकिंग की जा रही है. इन एडिशन टू दैट there are many other places where Aadhaar is practically mandatory. The impact of the right to privacy verdict on Aadhaar will emerge over a period of time as more and more people reach the Supreme Court with specific cases. तो वो अभी अगले एक साल में होगा. Government of India is going ahead with linking Aadhaar with mobile SIM card. तो आपका हर mobile SIM card अब एक Aadhaar से linked होगा और जो नहीं होगा उसे goodbye कहना होगा. आधार मोबाइल लिंकेज इज बीइंग डन एज पर द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ऑफ फरवरी 2017. अब इसमें सबसे बड़ा खतरा है कि अगर बायोमेट्रिक कलेक्ट होते हैं तो टेलीकॉम कंपनी उसको इनक्रिप्ट कर यूआईडीआई को भेजेगी उसी समय, और स्टोरेज कोई भी सर्विस प्रोवाइडर नहीं कर सकता क्योंकि वो क्रिमिनल ऑफेंस है. तो ये तो ठीक है आपने कानून बना दिया, बट सिर्फ कानून बना देने से यदि लीकेजेस रुक जाते हैं, टेक्निकल गलतियां रुक जाती, तो अनेक सरकारी विभाग और मंत्रालय अपनी साइटों पर पूरे पूरे आधार की जानकारियां तो डालते नहीं. So education, training and foolproof processes are important and they cannot be done by legislating and passing orders that requires training. तो ये एक बहुत vulnerable zone में अब हम enter कर रहे हैं, और अगर कोई बहुत determined anti-national hacker army ने हमला किया तो it's anybody's guess as to what can happen. So let's pray to God nothing seriously ever goes wrong, because ये बहुत ही खतरनाक leakage होगा अगर हुआ तो. अब आधार एक्ट के ऊपर ही एक्चुअली तलवार लटक रही है privacy verdict के बाद, तो इसकी आड़ में सरकार कितना कर पाएगी ये तो खैर अब देखने वाली बात होगी. बिकॉज द 5 जज सुप्रीम कोर्ट बेंच वो आधार को पूरा एनालाइज करने वाली है. आर यू अवेयर ऑफ दैट? तो प्राइवेसी वर्डिक्ट के 3 स्पेसिफिक फॉलोआउट्स आपको क्या लगते हैं हमें कमेंट हेड में बताइए, और आधार एक्ट को पूरा स्टडी करने के लिए और उसकी कॉन्स्टिट्यूशनलिटी पे वर्डिक्ट देने के लिए सुप्रीम कोर्ट की 5 जजों की बेंच जो बैठने वाली है उसके बारे में आपका क्या कहना है, प्लीज लेट अस नो. एंड हु इज द चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया? Who was the immediate previous Chief Justice of India? Bataiye. This will act as the means of identifying and punishing individuals who fake details. How far will the benefits outweigh the cost remains to be seen. Kaagzon pe kai baar cheeze bahut achhi lagti hain, real world mein cheeze alag ho jati hain. 7. The bullet trains have arrived. To bullet trains Bharat mein antatah aa hi jayengi. Ye rahi Japan ki famous bullet train. Shinkansen. Ye Japani shabd hai. Shinkansen. Shinkansen. Yaad rakhiyega. और पीछे एक बड़ा खूबसूरत सा पर्वत दिख रहा है. ये पर्वत सिंबॉलिकली कौन सा पर्वत है, नाम बता सकते हैं हमें कमेंट थ्रेड में? प्रपोज्ड हॉल्स. तो ये तो एक लोकल ट्रेन की तरह हॉल दिख रहे हैं इसके लेकिन उन्होंने कहा है कि सिर्फ 2-2.5 मिनट से ज़्यादा के हॉल्ट नहीं होंगे. ठीक है भैया, वैसे बीच में कोई ना कोई नेताजी आके हॉल्ट बढ़ा ही देंगे, स्वागत होगा फूल मालाओं से, तो हॉल्ट रुकेगा ही रुकेगा भले बुलेट ट्रेन आ जाए. हमारी आदतें कहाँ सुधरने वाली हिंदुस्तानियों की? हो सकता सुधर जाए भाई बुलेट ट्रेन के साथ, शायद पेनल्टी ज़्यादा लग जाएगी. सो इफ द बुलेट ट्रेन कम, What will happen to the hyperloop technology? वो एक और सवाल है. और अहमदाबाद से मुंबई बुलेट ट्रेन चलाने में ज्यादा फायदा किस शहर का होगा ये मुझे बताइएगा, उस पर क्या पॉलिटिक्स हुई है वो भी बताइएगा. तो anyway, प्राइम मिनिस्टर मोदी ने जापानीज काउंटरपार्ट शिंजो आबे, क्योंकि जापान इस फील्ड में सबसे पायोनियर रहा है, हालांकि चीन अब उससे कहीं आगे निकल गया है, विल ले द फाउंडेशन स्टोन फॉर द प्रपोज अहमदाबाद मुंबई HSRN हाई स्पीड रेल नेटवर्क, द्रुत गति रेल संजाल, जिसको बुलेट ट्रेन भी कहा जाता है.
बुलेट ट्रेन विच इज़ कैपेसिटी फॉर 750 पीपल, ये समय घटाकर 7 से 3 घंटा कर देगी, बहुत अच्छी बात है, 12 स्टेशनों पर रुकेगी। क्रिटिक्स से दैट इट विल लार्जली बेनिफिट वन पर्टिकुलर सिटी नॉट द अदर, बट दैट्स फाइन। ये रहा शिंकानसेन का एक क्लासिक इमेज, और ये रहा प्रपोज्ड हॉल्ट्स, और ये भारत में मॉडल ट्रेन आएगी, प्रोटोटाइप शायद ऐसी ही हो। All said and done, this will be a very, very positive move, a symbolic move towards a new India. There is no doubt, ऐसे बड़े प्रोजेक्ट की बहुत आवश्यकता है। सवाल सिर्फ यह है कि आज जब सिक्योरिटी के इतने चैलेंजेस इंडियन रेलवे फेस कर रही है, तो प्रायोरिटी वाइज ज्यादा सही क्या है? सो डू लेट मी नो योर कॉमेंट्स ऑन वॉट शुड बी दी प्रायोरिटी फॉर इंडियन रेलवे, दिस और दैट वॉट आई जस्ट मैंशन, और हो सकता है दोनों, ठीक है, बताइए। डंपिंग चाइनाज डंप्ड गुड, ये हमारा आज का आखिरी करंट अफेयर्स होगा। चीन की ओवर कैपेसिटी के चलते दुनिया भर में डोमेस्टिक प्राइस से कम में अपने माल को डंप करने को डंपिंग कहा जाता है। इंडिया हैज इंपोज एन एडिशनल इंपोर्ट टैक्स ऑन सर्टेन स्टेनलेस स्टील फैट प्रोडक्ट्स फ्रॉम चाइना फॉर 5 इयर्स इन ऑर्डर टू कर्व द इन्फ्लेक्स ऑफ चीपर फॉरेन इंपोर्ट्स। द गवर्नमेंट इंपोज अराउंड 19% काउंटर वेलिंग ड्यूटी, CVD कहते हैं इसको, तो आने वाले सस्ते दाम के माल पर लगने वाला कर, जिससे वो दाम महंगा हो ताकि हमारे यहाँ की फैक्ट्रीज बच सकें। India has previously imposed many anti-dumping duties on import of steel and stainless steel products from China, Japan and South Korea as well. This is aimed at helping local steel makers. आपसे मेरा सवाल है, भारत में किसने सबसे पहले सरकार में आवेदन पत्र लगाया था? सरकार की कौन सी बॉडी होती है जिसमें आवेदन लगाना पड़ता है? उस कंपनी का नाम और उस बॉडी का नाम बताइए जिसके बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद ये डिसीजन लिया गया। दूसरी चीज, चाइना से जितने भी इंपोर्ट्स आ रहे हैं, जिसमें कोई डाउट नहीं है, पिछले कुछ महीने में बिकॉज ऑफ द डोकलम थिंग अ लॉट ऑफ इंपोर्ट्स एक्चुअली कट डाउन, एंड ओप्पो वीवो जैसी बड़ी कंपनियों के कई एग्जीक्यूटिव तो वापस चले गए बिकॉज द सेल्स ऑफ मोर देन 30% ऑफ ड्रॉप। इंडियाज एक्सपोर्ट्स हैव सीन अ कंसिस्टेंट डिक्लाइन ओवर द पास्ट मेनी क्वार्टर, दैट्स अ वेरी बैड न्यूज फॉर अस। सेकेंडली, इंडियन रूपी हैज कंसिस्टेंटली अप्रिशिएटेड बिकॉज ऑफ अ स्टेडी इनफ्लो ऑफ फॉरन कैपिटल इन इंडिया ड्यू टू मेनी रीजन्स, विच हैज हिट अवर IT एक्सपोर्ट्स वेरी हार्ड, क्योंकि जितनी हमारी करेंसी मजबूत होगी IT एक्सपोर्ट्स कॉम्पिटिटिवली उतने कमजोर होंगे। तो ये सारे हमारे आज के करंट अफेयर्स थे, उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा। हमारी लाइव क्विज को लाइव सॉल्व कीजिएगा, लिंक आपके पास पता है, उसमें आपको स्कोर मिलेगा। gurukul.ptEducation.com पर आए, शानदार कोर्सेस आपका इंतजार कर रहे हैं, ऑनलाइन एनरोल करें, तुरंत पढ़ना शुरू करें, ब्रेक ऑल ज्योग्राफी, कोई क्लासरूम में जाने की जरूरत नहीं है, बेस्ट कोर्सेज देयर, आप पढ़ेंगे ज्यादा एफिशिएंसी के साथ, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। प्रैक्टिस क्वेश्चंस, आइए आप जरा क्विज सॉल्व कर ली जाए। दिस क्विज इज अवेलेबल इन द रियल टाइम मोड सेपरेटली, एज आई सेड, बूस्टर साइट पे जाके उसको सॉल्व कीजिए, इट विल गिव यू अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस। रियल टाइम में अपना स्कोर देखिए, सॉल्यूशंस देखिए, कीप प्रैक्टिसिंग। पुरानी सारी क्विजेस भी अवेलेबल है। एडमंड हिलरी बिलोंग टू विच कंट्री? ब्रिटेन के थे ना, क्या लगता है आपको? साउथ अफ्रीका के ही होंगे। ऑफ कोर्स द आंसर इज न्यूजीलैंड, एंड द अदर जेंटलमैन वर फ्रॉम नेपाल, कई लोग कहते हैं कि वो शायद तिब्बत के भी रहे होंगे। विच ऑफ द फॉलोइंग इज एन एंटी टैंक मिसाइल, व्हाट इज द IGMDP? इनमें से एंटी टैंक मिसाइल, टैंक रोधी मिसाइल कौन सी है भैया, और IGMDP का फुल फॉर्म क्या है? सर नाक, ऑप्शन 2 और 4 दोनों है। IGMDP क्या है? दिस इज द बिग प्रोग्राम दैट लेट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया एंड देन साइंटिस्ट डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम हैड स्पीयर हेडेड, बहुत ही सफल कार्यक्रम। बाद में अग्नि को उससे अलग किया गया क्योंकि वो एक स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर मिसाइल बन गई। ऑफकोर्स द करेक्ट आंसर इज इंटीग्रेटेड गाइडेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम, ध्यान रखिएगा ये फुल फॉर्म, भारत के इतिहास का बहुत ही सफल कार्यक्रम। विच कंट्री हैज रिसेंटली लॉन्च द सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट? इस प्रोजेक्ट को हम महत्वपूर्ण मानते हैं क्योंकि बड़ा एम्बिशियस बात है ये। कौन से देश ने हाल ही में सहारा फॉरेस्ट प्रोजेक्ट लॉन्च किया, बताइए नाम, आज डिस्कस किया था ना। द करेक्ट आंसर ऑफ कोर्स इज जॉर्डन। विच ऑफ द फॉलोइंग सेक्टर्स डज द कोड ऑफ वेजेस बिल एम टू रिफॉर्म? भारत में लेबर लॉ के क्षेत्र में बड़े बड़े कदम भारत सरकार ने लेने की बात की थी, ऑल्दो लेबर रिफॉर्म आ नहीं पाए, एंड द रेट ऑफ फॉर्मल सेक्टर जॉब जनरेशन हैज रियली प्लंज्ड, उस कंटेक्स में ये खबर है। वॉट इज द स्टेटस रिगार्डिंग द मिनिमम वेजेस एज पर कोड ऑन वेजेस बिल 2017? क्वेश्चन 4, क्या लगता है आपको? द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन 3। लेबर लॉस कोड ऑफ वेजेस बिल लेबर लॉस से संबंधित है, उसको सुधारने का प्रयास कर रहा है, सरलीकरण का प्रयास कर रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स फैक्ट्रीज लगाएं, एंटरप्राइजेस खोलें, फॉर्म्स खोलें ताकि नौकरियां बने। मिनिमम वेजेस को लेके भारत भर के सभी शहरों में 18,000 रुपए का मिनिमम वेज का प्रावधान लाया गया था, भयंकर उसका विरोध हुआ बिकॉज अ स्मॉल सिटी लाइक आसनसोल एन अ मेट्रो लाइक मुंबई एन अ मीडियम लेवल सिटी लाइक भोपाल कैन नॉट हैव द सेम वेज लेवल। इसका असर यह होगा
कि जो छोटे शहर हैं जैसे कि आसनसोल हुआ या गोरखपुर हुआ, वहाँ एम्प्लॉयर्स लोगों को नौकरियाँ देना बंद कर देंगे फॉर्मल सेक्टर में. दे विल से वी कांट अफोर्ड 18,000 रुपीज, सो यू गो होम. तो जो कुछ फॉर्मल सेक्टर में जॉब बन रहा था वो भी खत्म हो जाता. तो ये जब चिंताएं आने लगी तो सरकार ने क्लैरिफिकेशन जारी किया कि वी हैव नॉट मेड इट मैंडेटरी. उसके पहले द परसेप्शन वॉज दैट 18,000 रुपीज पर मंथ हैज बीन मेड मैंडेटरी इरिस्पेक्टिव ऑफ द साइज ऑफ द सिटी. थर्ड, नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी. तो ये फोर्थ आपको क्लियर हो गया. ओके, फिफ्थ पर आ जाइए. Who was the leader of the Green Revolution in India? What did he basically do? Which institution was involved? सवाल ये है, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? उन्होंने मूलतः किया क्या और कौन सा संस्थान इसमें इन्वॉल्व रहा? 1, 2, 3, 4. जवाहरलाल नेहरू जी ने किया ना भाई, उन्होंने ही नेतृत्व प्रदान किया था, उनके बिना कैसे होता? क्या लगता है सही उत्तर? ऑफकोर्स आंसर इज साइंटिस्ट डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन. सर ऑप्शन फोर भी है. ओके, डेवलप द हाई यील्डिंग वैरायटीज ऑफ वीट, याद रखना नॉट राइस. एंड इंडियन काउंसिल फॉर एग्रीकल्चर रिसर्च वॉज द वन डायरेक्टली इन्वॉल्व. आंसर इज ऑप्शन वन. बहुत ध्यान से इसको देखिएगा. विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू रिगार्डिंग आधार? क्वेश्चन नंबर 6, छठे प्रश्न पर हम आ गए हैं. आधार के संबंध में इनमें से कौन सा सही है? बताइए, आपका समय शुरू होता है अब. क्या लगता है भाई सही उत्तर? द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन थर्ड. वाई? आधार लिंकिंग टू मोबाइल फोन विल बी मेड कंपलसरी विद अ डेडलाइन ऑफ फरवरी 2018. सो एवरी सिम गेट्स लिंक्ड टू द बायोमेट्रिक, देयर बाय क्राइम कंट्रोल बिकम्स मच इजियर. एक्साइज ड्यूटी इज और वॉज, जीएसटी आने के बाद वॉज लगा दिया, अ टैक्स लेविड ऑन. किस चीज पर लगे हुए कर को एक्साइज ड्यूटी कहा जाता था? ऑफकोर्स द करेक्ट आंसर इज प्रोडक्शन ऑफ गुड, क्योंकि ये फैक्ट्री गेट टैक्स हुआ करता था. फैक्ट्री के दरवाजे पर ही जो टैक्स लग जाता था वो एक्साइज ड्यूटी. और ये रहा हमारा आज का अंतिम प्रश्न. इन विच डायरेक्शन डज द नर्मदा रिवर फ्लो? भारत में नर्मदा नदी किस दिशा में बहती है? व्हाट इज द रीजन? विच अदर रिवर्स फ्लो इन द सेम डायरेक्शन? बताइए. 1, 2, 3, 4. बड़ा विशिष्ट प्रश्न है, एग्जामिनर्स को बड़ा मजा आता है इस सवाल में. करेक्ट आंसर इज फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट, पूर्व से पश्चिम, क्योंकि वो एक रिफ्ट वैली के थ्रू निकलती है. तापी और माही केवल दो और नदियां हैं भारत भर में. केवल 3 नदियां हैं जो पूर्व से पश्चिम चलती हैं, बाकी सभी पश्चिम से पूर्व की ओर बह के बे ऑफ बंगाल में चली जाती हैं. आई होप यू हैव एंजॉयड टुडेज कॉन्फिडेंस बूस्टर. गुरुकुल पर आपका स्वागत रहेगा. और आपको सक्सेस इज लाइकिंग योर सेल्फ, लाइकिंग वॉट यू डू एंड लाइकिंग हाउ यू डू इट. पर अपने सार गर्भित विचार हमें तुरंत बताने भैया, हम इंतजार कर रहे हैं. उम्मीद कर रहा हूँ आपको कॉन्फिडेंस बूस्टर से बहुत लाभ हो रहा है. आज के कॉन्फिडेंस बूस्टर में इतना ही. बूस्टर साइट पर रोजाना विजिट करें, आपके लिए सारी क्विजेस यहाँ पर हैं, श्रुतीज यहाँ हैं, ऑल वीडियोज इन प्लेलिस्ट फॉर्म यहाँ हैं. और ये रहा टेस्टिमोनियल पेज, यहाँ आकर आप हमारे लिए बढ़िया सा टेस्टिमोनियल लिखें और बन जाएं हमारे पीटी स्टार्स. और आपकी खूबसूरत तस्वीर यहाँ पर सारी दुनिया के लिए रहेगी. एंड अ बिग बिग हार्ट फिल्ड थैंक्स फ्रॉम आर एंटायर पीटी टीम विल बी देयर फॉर यू ऑलवेज, क्योंकि आपने हमारी इस जर्नी को मीनिंगफुल बनाया, साथ में जुड़े रहे. समय समय पर हमें आपके टेस्टिमोनियल तो मिलते ही, उसके अलावा वी कीप रिसीविंग अ लॉट ऑफ ईमेल्स एंड मैसेजेस वेयर स्टूडेंट्स एक्सप्रेस देयर थैंक्स एंड देयर लव फॉर द एंटायर पीटी बूस्टर टीम. ऑन बिहाफ ऑफ आर टीम आई से थैंक यू वेरी मच. प्यार बना रहे, ये यात्रा ऐसी ही चलती रहेगी. दैट्स ऑल फ्रॉम मी फॉर द टाइम बींग. बहुत जल्द आपसे पुनः भेंट होगी. साइट पर आएँ, लिंक्स का इस्तेमाल करें, PDF डाउनलोड करें, क्विज सॉल्व करें, श्रुति सुने. अरे सर कितना कुछ करवाओगे? अरे भाई पढ़ेगा नहीं तो बढ़ेगा कैसे इंडिया, है कि नहीं? नमस्ते, जय हिंद. PT Education.